Welcome all of you. I'm Pratibha Chauhan, again with Letter Writing Part 2. In Part 1, we discussed about the format of different types of letters and we discussed about some applications to the principle. So now, in Part 2 of Letter Writing, we will discuss about some more format and form and samples of formal letters. So here is a sample of this type of letter. Letter to a government official complaining about something. As the question might be asked like this. You are Abha or Abhishek for 122 Arjun Nagar, New Delhi. Write a letter to the commissioner, traffic police, New Delhi, complaining about the increasing number of road accidents in your locality caused by reckless driving by the teenagers. So, आपको एक letter लिखना है commissioner of police, traffic police, and इसमें आप जो complain करें किसके बारे में, road accidents के बढ़ती संख्या के बारे में. और ये जो आपके लोकेलिटी में हो रहे हैं और जो कि किसकी वजह से हो रहे हैं, रैकलेस ड्राइविंग बाय द टीनेजर्स. जो टीनेजर्स हैं यानी 18 से कम एज है, उनकी जो केयरलेस ड्राइविंग है उनकी वजह से मेनली जो एक्सीडेंट्स हो रहे हैं उस रिलेटेड आपको एक लेटर लिखना है. यू आर आभा और अभिषेक लिविंग 122 अर्जुन नगर न्यू दिल्ली. So first of all, you have to understand that there are two things. Then, to whom you are writing a letter. So, we are writing this letter to the commissioner of traffic police. And for which? So, complaining about the increasing number of road accidents. And you are Abha or Abhishek. So first of all, your address, sender's address means who sends the letter. So you will write your address, then you will write the date, leaving a line, and after leaving the line, you will put the receiver's address, who will receive the letter, the commissioner, traffic police, New Delhi. So after this, leave one line, and after it, salutation. And in the updated format, we write the subject after salutation. So you will write the subject, need to restrict underage driving. So now you will start your letter. I would like to draw your attention towards the increasing number of road accidents in our locality, mainly caused by reckless driving by the youngsters. So, मैं आपका ध्यान जो बढ़ती हुई संख्या है रोड एक्सीडेंट की हमारी लोकेलिटी हमारी क्षेत्र में और जो कि मेनली किसकी वजह से जो ड्राइविंग है यंगस्टर्स की वजह से जो बहुत ही किशोरावस्था वाले बच्चे हैं उनकी वजह से. So, reckless driving by teenagers without a valid license, dangerous overtaking and speeding. To experience the thrill of driving are some reasons for increasing number of accidents in our locality. So, एक तो ये उनके द्वारा जो reckless driving है, careless driving है, teenagers के द्वारा उनके पास में कई बार license भी नहीं होता है और वो कई बार बड़ा ही risky, बहुत ही खतरनाक तरीके से क्या करते हैं, overtake करते हैं और उनकी जो व्हीकल्स होते हैं वो बहुत ही क्या होते हैं, स्पीडिंग होते हैं, बहुत ही स्पीड में चलाते हैं वो, क्योंकि वो ड्राइविंग को एक तरह का थ्रिल समझकर ड्राइविंग कर रहे होते हैं. तो ये रीजंस हैं एक्सीडेंट्स होने के हमारे लोकेलिटी में. विद द रॉन्ग एनकरेजमेंट फ्रॉम पेरेंट्स एंड नो चेक इम्पोज बाय द स्कूल अथॉरिटीज द चिल्ड्रन फाइंड एब्सोल्यूट फ्रीडम एंड दे डोंट अंडरस्टैंड what they are doing is against law. So, एक तो जो उनके parents हैं, उनका भी उनको encouragement यानी प्रोत्साहन मिलता है,
और इसके अलावा जो स्कूल अथॉरिटीज वगैरह हैं, जैसे टीचर्स हैं, प्रिंसिपल्स वगैरह, उनका भी कोई चेक यानी कोई उन पर रोक नहीं है। तो इस तरीके से वो उनको बहुत ज्यादा फ्रीडम यानी आजादी मिली, और वो जो भी वो कर रहे होते हैं वो उस चीज को नहीं समझते कि ये क्या है, लॉ के अगेंस्ट है, यानी कि नियम के कानून के विरुद्ध है। ड्रंकन ड्राइविंग, ड्रंकन मीन्स शराब पीकर गाड़ी चलाना, एंड यूजिंग मोबाइल फोन व्हाइल राइडिंग, यानी कि जब आप राइड कर रहे हो बाइक पर। सो दीज आर रीजन फॉर रोड एक्सीडेंट्स। सो वेरियस नोटिसेस एंड वार्निंग्स हैव बीन गिवन टू द रूल वायलेटर्स, जो रूल को वायलेट यानी कि उसको तोड़ने वाले जो लोग हैं उनको काफी सारे नोटिस और वार्निंग्स भी दे दी गई, लेकिन उसमें बटूअर्डिस में, लेकिन हमारी निराशा के लिए नो बेटरमेंट कैन बी सीन, इसमें कोई भी सुधार नहीं दिखा गया। आई रिक्वेस्ट यू टू टेक सर्टेन मेजर्स टू कर्व रोड एक्सीडेंट्स, एज ड्राइविंग लाइसेंस शुड बी इश्यूड ओनली आफ्टर टेस्टिंग एंड स्क्रीनिंग। इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप कुछ निश्चित कुछ ऐसे कदम उठाएं जिससे कि रोड एक्सीडेंट्स पे लगाम लगाई जा सके। और इसके लिए क्या करना चाहिए कि आपको ड्राइविंग लाइसेंस देने से पहले अच्छे तरीके से टेस्टिंग और स्क्रीनिंग की जानी चाहिए उनकी, और जो ऑफेंडर्स हैं उनको पनिशमेंट देना चाहिए, एंड ऑफेंडर्स मस्ट बी पनिश्ड स्ट्रिक्टली, एंड अ कैंपेन टू प्रमोट रोड कल्चर शुड बी लॉन्च्ड। और एक कैंपेन, एक तरह का अभियान चलाया जाना चाहिए रोड कल्चर यानी रोड पर चलेंगे जो संस्कृति है उसके जो नियम कायदे हैं वो क्या है उसके लिए, लॉन्च्ड मतलब स्टार्टेड, उनको स्टार्ट किया जाना चाहिए इसको। देयरफॉर एन इफेक्टिव एंड स्पीडी एक्शन इज एक्सपेक्टेड कंसीडरिंग द डेप्थ ऑफ द सिचुएशन। आई होप यू विल लुक इनटू द मैटर पर्सनली एंड टेक एक्शन एज सून एज पॉसिबल। क्या आप, मुझे आशा है कि आप इस मैटर को पर्सनली देखेंगे और इसमें जितना जल्दी संभव होगा उतनी जल्दी इसमें एक्शन लेंगे। सो आफ्टर इट क्लोजिंग योर्स सिंसियरली आभा अ कंसर्न सिटीजन। दिस इज अ सैंपल ऑफ फॉर्मल लेटर टू अ गवर्नमेंट ऑफिशियल अबाउट अ कंप्लेंट। So there is another important kind of letter, and that is a letter to the editor. When you write a letter to the editor about an issue, यानी कि जब आप किसी editor को यानी कि संपादक को, किसी समाचार पत्र के संपादक को एक पत्र लिखते हैं किसी मुद्दे को लेकर, किसी समस्या को लेकर उनके newspaper में publish करने के लिए। So let us discuss the format of a letter to the editor. So like other formal letters, first of all sender's address, who is sending the letter, जो letter भेजने वाला है, जो letter लिखने वाला है, फिर उसके बाद में we will write down the date, leaving one line, and after that receiving editor's address, means जो रिसीव करने वाला जो लेटर को जो एडिटर होगा उसका एड्रेस। तो उसके बाद में सब्जेक्ट ऑफ द लेटर, एंड द सब्जेक्ट मस्ट बी रिटन इन वन लाइन, एंड इट मस्ट कन्वे द मैटर फॉर विच द लेटर इज रिटन। और ये क्या होना चाहिए, बोलते शॉर्ट में केवल वही मुद्दे को रखता हुआ जिसके लिए ये लेटर लिखा जा रहा है। उसके बाद में सैल्यूटेशन, डियर सर मैम। उसके बाद में मेन बॉडी, एंड द मेन बॉडी इंक्लूड्स थ्री थिंग्स। फर्स्ट ऑफ ऑल पैराग्राफ, यू विल इंट्रोड्यूस योरसेल्फ एंड द पर्पस ऑफ राइटिंग द लेटर ब्रीफ। पहले आप अपने आप को इंट्रोड्यूस कराएंगे और जो लेटर लिखने का जो उद्देश्य है उसको ब्रीफ में बताएंगे। पैराग्राफ टू में गिव अ डिटेल ऑफ द मैटर, फिर आप जो मैटर है, जो आपका इश्यू है उसकी डिटेल रखेंगे। और फिर पैराग्राफ थ्री, कंक्लूड बाय मेंशनिंग व्हाट यू एक्सपेक्ट फ्रॉम द एडिटर। उसके बाद में आप इस लेटर को निष्कर्ष रूप में
लिखेंगे कि आप उस एडिटर से क्या चाहते हैं. सो उसके बाद में व्हाट विल यू डू, कॉम्प्लीमेंट्री क्लोजिंग एंड योर नेम सिग्नेचर एंड डेजिग्नेशन इफ यू हैव एनी. सो दिस इज अ सिंपल फॉर्मेट ऑफ लेटर टू द एडिटर. So there is a sample of a letter to the editor of a local daily. So a question might be asked in the examination like this, and write a letter to the editor of a local daily complaining about the poor net connectivity in the locality. You are Dipti Deepak, 12th Sari Vihar, Kanda, Bageshwar. So here you are to complain about the poor net connectivity in the locality. So आपको एक letter लिखना है editor को जो है आपके क्षेत्र में poor net connectivity यानी कि खराब जो net connectivity उसको लेकर. आप दीप्ति या दीपक हैं जो कि बागेश्वर के कांडा में रहते हैं. So here is the address of the sender who is sending the letter. And after leaving one line, you will put the date, and after it, you will give the receiving editor's address as the editor Navjeevan Time Bageshwar. After it, you will give salutation, and after it, you will put the subject according to the updated format of the letter. And the subject must be short and in one line as poor net connectivity in the locality. And these are some words you can use in your different letters to the editors. Through the columns of your esteemed newspaper, कि आपके newspaper के आपके प्रतिष्ठित newspaper के columns के माध्यम से, I wish to draw the attention of the concerned authorities. तो मैं अपनी कोई problem है इससे related जो concerned यानी रिलेटेड जो अथॉरिटीज यानी ऑफिशियल्स हैं, उनके ध्यान को उनके अटेंशन को आकर्षित करना चाहता हूँ टुवर्ड्स द ग्रेव इशू ऑफ रेमीज सीरियस. जो ये सीरियस मामला है या मुद्दा है वो किसका है, पुअर नेट कनेक्टिविटी इन द लोकेलिटी. सो आप इस जो दिस सेट ऑफ वर्ड्स है इसको आप यूज कर सकते हैं डिफरेंट लेटेस्ट में. सो हियर इन द सेकेंड पैराग्राफ यू विल गिव द डिटेल ऑफ योर प्रॉब्लम इन द टाइम ऑफ लॉकडाउन ड्यू टू कोरोना पैंडेमिक. कि जबकि कोरोना पैंडेमिक यानी कि वैश्विक महामारी जो कि कोरोना, उसकी वजह से जो लॉकडाउन है, ऐसे समय में जबकि बहुत सारे लोग, ज्यादातर लोग जो है मोस्ट ऑफ द पीपल सीक प्रॉपर नेट कनेक्टिविटी टू कैरी आउट देयर डिफरेंट इम्पोर्टेंट वर्क्स. कि वो अपने बहुत सारे डिफरेंट यानी अलग अलग जो इम्पोर्टेंट वर्क उनको करने के लिए नेट कनेक्टिविटी को ढूंढते हैं या उसको रखना चाहते हैं अपने फोन के साथ. सो पुअर नेट कनेक्टिविटी इज कॉजिंग ग्रेट सफरिंग. तो ये जो पुअर नेट कनेक्टिविटी है ये क्या कर रही है, बहुत ज्यादा सफरिंग यानी तकलीफ दे रही है, और एज वेल एज वेस्टिंग ऑफ टाइम एंड एनर्जी. इसके अलावा वेस्टिंग ऑफ टाइम यानी कि समय की और ऊर्जा की बर्बादी का भी कारण बन रही है. तो कॉमन पीपल आम आदमी के लिए, क्योंकि जब आप एक ही काम को बार बार ट्राई करते हैं वो नहीं हो पाता है, जैसे कि बैंक का या कोई अदर ऐसा काम है जिसके लिए कि आपको नेट कनेक्टिविटी की जरूरत होती है, तो उसके लिए जब आपको बार बार आपका टाइम वेस्ट होता है, आपकी एनर्जी वेस्ट होती है, और आपको एक तरह का स्ट्रेस है, जो टेंशन है वो भी आपको होता है. एंड बिसाइड्स इट, कॉल ड्रॉपिंग इज अनदर प्रॉब्लम फ्रीक्वेंट इन द एरिया. इसके अतिरिक्त जो कॉल ड्रॉपिंग है यानी बात करते करते फोन का कट जाना, ये भी एक अन्य समस्या है जो कि इस एरिया में है. इवन स्टूडेंट्स एंड टीचर्स फाइंड इट क्वाइट डिफिकल्ट टू कीप पेस विद ऑनलाइन स्टडी एज नाउडेज स्कूल्स एंड कॉलेज रिमेन क्लोज्ड. इवन जो स्टूडेंट्स और जो टीचर्स हैं वो भी ऑनलाइन स्टडी के साथ में
कंटिन्यू नहीं कर पा रहे हैं वो उनके लिए भी बड़ा मुश्किल है, क्योंकि आजकल क्या है स्कूल्स और कॉलेजेस है वो क्या है क्लोज है, बंद है। तो सब कुछ क्या है नेट कनेक्टिविटी पर ही डिपेंड है जो स्टडी है। सो देयरफॉर नेट कनेक्टिविटी हैज बिकम एन अर्जेंट नीड ऑफ द डे। इसलिए जो नेट कनेक्टिविटी है वो आज के समय में एक बहुत ही अति आवश्यक एक जरूरत बन गई है। सो बाय एड्रेसिंग दिस इशू, ये क्या है क्लोजिंग पैराग्राफ है, तो इस जो एड्रेस करते समय जो प्रॉब्लम है इसको जो मैंने रखी, जो मुद्दा मैंने रखा इसको एड्रेस करते समय इट इज हॉप्ड, ये आशा की जाती है कि दैट जो कंसर्न्ड अथॉरिटीज हैं यानी कि जो इससे संबंधित जो अधिकारी वर्ग हैं वो इसमें जो इमीडिएट एक्शन लेंगे यानी कि इस पर तुरंत कार्रवाई करेंगे एंड एंश्योर और सुनिश्चित करेंगे अ प्रॉपर नेट कनेक्टिविटी इन द एरिया इन व्यू ऑफ पब्लिक वेलफेयर। लोक हित में नेट कनेक्टिविटी को वो क्या करेंगे सुनिश्चित करेंगे एंड आफ्टर इट यू विल गिव कॉम्प्लीमेंट्री क्लोजिंग योर सिंसियरली विद योर दीपक, यू विल गिव ओनली वन नेम फिर से सैंपल ऑफ अ लेटर टू द एडिटर। सो हियर इज अ सैंपल ऑफ एप्लीकेशन फॉर जॉब व्हेन यू आर अप्लाइंग फॉर जॉब एंड देयर इज अनदर काइंड ऑफ very important letter. So first of all, like other formal letters, you will give sender's address, date, receiver's address and salutation, dear ma'am, sir, and you will write the subject. So subject you will give application for the post of. So you will write down the name of the post for which you are applying for. And after that, first of all, you will give the name of source where you have come to know about the post. So, with reference to your advertisement in the Times of India, dated 22nd February, I would like to apply for the post of. So, आप एक newspaper का आपने नाम दिया date के साथ में, आप उसकी date भी देंगे और advertisement का आप जो reference देंगे. और आप कह रहे हैं कि आई वुड लाइक टू अप्लाई फॉर द पोस्ट ऑफ, तो उसके रेफरेंस में मैं आपके जो है रेप्यूटेड स्कूल की कंपनी ऑर्गेनाइजेशन में इस पोस्ट के लिए मैं अप्लाई करना चाहता हूँ। सो इट मींस फर्स्ट ऑफ ऑल यू विल पुट योर इंटेंशन, आपका जो इरादा है जो जहाँ जिसके लिए आपने अप्लाई किया है वो आपने पहले रखा आप रखेंगे। एज फॉर एज माई एकेडेमिक क्वालिफिकेशन इज कंसर्न, जहाँ तक मेरी एकेडेमिक क्वालिफिकेशन की बात है तो आई डिड माइन, सो आफ्टर इट यू विल टेल अबाउट योर एकेडेमिक क्वालिफिकेशन, जो आपकी शिक्षा से जुड़ी जो डिग्री डिप्लोमा वगैरह है उनके बारे में आप बताएंगे। लेकिन आप इस एप्लीकेशन फॉर जॉब में यहाँ पर आप केवल मेली वो देंगे उस डिग्री या डिप्लोमा वगैरह का नाम देंगे जो कि रिलेटेड विद द पोस्ट। आपने यूनिवर्सिटी का नाम दिया फ्रॉम महर्षि दयानंद यूनिवर्सिटी रोहतक इन 2015। अब आपने अपनी एजुकेशनल और एकेडेमिक क्वालिफिकेशन के बारे में बताया, उसके बाद में आप क्या बताएंगे अपनी कुछ जो अदर पर्सनल जो आपके स्किल्स हैं जो क्वालिटीज हैं उनके बारे में, और आपने उससे भी पहले अपने वर्क एक्सपीरियंस के बारे में आप यहाँ पर बताएंगे। इन एडिशन टू दिस आई हैव गॉट 2 इयर्स एक्सपीरियंस एट दिस स्कूल और ऑर्गेनाइजेशन। बिसाइड्स इसके अतिरिक्त आई पजेस मैं रखता हूँ क्या एक्सलेंट कम्युनिकेशन स्किल्स विच इज एन एडेड एडवांटेज। इसके अतिरिक्त मेरे पास क्या है बहुत बहुत ही शानदार कम्युनिकेशन स्किल्स हैं यानी कि संवाद के कौशल हैं और जो कि एक अतिरिक्त क्वालिटी है या एक लाभ की बात है, और लाभ की बात होगी प्रॉफिटेबल होगा किसके लिए कंपनी या फिर ऑर्गेनाइजेशन के लिए भी या फिर स्कूल के लिए भी इंस्टीट्यूशन के लिए भी या फिर आफ्टर इट एंड द क्लोजिंग पैराग्राफ यू विल पुट योर फीलिंग्स और the devotion
फॉर द इंस्टीट्यूशन. आई एश्योर यू, मैं आपको भरोसा दिलाता हूँ दैट इफ गिवन एन अपॉर्चुनिटी आई शैल सर्व विद एटमोस्ट डिवोशन एंड सिंसेरिटी. कि अगर मुझे एक मौका दिया जाता है तो मैं जो है वहां पर काम करूंगा कैसे कंप्लीट डिवोशन यानी कि समर्पण से और सिंसेरिटी यानी कि पूरी अपनी ईमानदारी से ऑनेस्टी से एंड शैल पुट माई बेस्ट एफर्ट्स. और मैं अपने सबसे ज्यादा अच्छे एफर्ट्स रखूंगा किसके लिए फॉर द ग्रोथ ऑफ द इंस्टीट्यूशन और ऑर्गेनाइजेशन. की जिससे कि ये जो संस्था है ये जो ऑर्गेनाइजेशन है इसकी ग्रोथ हो इसमें इस ये जो प्रगति करे उन्नति करे इसके लिए मैं अपने बेस्ट एफर्ट दूंगा. सो कॉम्प्लीमेंट्री क्लोजिंग लुकिंग फॉरवर्ड टू पॉजिटिव रेस्पॉन्स यानी कि पॉजिटिव आपके पॉजिटिव रेस्पॉन्स के लिए देखते हुए योर्स ट्रूली यू विल राइट योर नेम हियर एंड इन द लास्ट यू विल गिव दिस एनक्लोजर मीन्स द डॉक्यूमेंट यू आर अटैचिंग विद द एप्लीकेशन एंड दैट इज रिज्यूम और योर बायोडाटा और योर करिकुलम विटाए. So this is a simple format for the application for job. So when you are attaching your resume or biodata or curriculum vitae, you can format like this. As first of all, you will give your personal details as name for this name, date of birth, address, your age, your contact number, email ID, nationality, that is in which country you live or belong to as your Indian or somewhat else, marital status, you are married or unmarried, and after it you will give your qualifications, you will give your educational qualifications, and if you can form a table like this, name of the examination, name of the board, university, name of the institution, year of passing and percentage. And after it, you can give your work experience and it should be written from latest to the oldest along with the duration. Yes? How many years you worked there? Years or time? After it, you will give achievements you have got up to now, languages known, how many languages you know, your skills, what are the skills with your personality, your weaknesses, your hobbies you can give, and you can give the names of the persons who have a favorable opinion for you and might be helpful. And after it, declaration that the information given by you is correct, after date and place, and you will put your signature. So like this you can form your resume yourself. So now here is a sample of business letter, the letters which are written to a company or a firm placing an order for things. So the question might be like this in the examination. You are an Oracle librarian, government girls inter college for signing, write a letter to the sales manager, Aparna Publishing House, Meerut, placing an order for the book for your school library. So first of all, in a business letter, when you are writing a business letter, you have to mention your demand and delivery and the quality and the price and discount and with it the type of payment. So first of all, like any other formal letter, we will give the sender's address, and after date
And after that, receiver's address. So home, the letter is being addressed. After it, subject, an order for books. Salutation, sir or ma'am, I would be highly obliged if you could send us the following books for our school library. Kindly send the books as early as possible. Please also ensure that the books are of the latest edition. So, आप बता रहे हैं कि आपको ये जो books हैं वो चाहिए और इनको कृपया जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी इनको भेज दें और ये भी इंश्योर करें कि सुनिश्चित करें कि ये जो बुक्स हों वो लेटेस्ट एडिशन की हों, कोई जो है जो पुराने एडिशन है वो ना हो, यानी कि जो अपडेटेड जो कॉपीज हैं एडिशन है वो आपको दी जाए. सो यू कैन फॉर्म ए टेबल लाइक दिस टू गिव द पर्टिकुलर योर डिमांड एज पर्टिकुलर एंड क्वांटिटी. फर्स्ट ऑफ ऑल you have given the names of the books, English grammar and composition, advanced essays, a complete guide to English, translation, book of idiom and quantity. You have given 5 copies each. So after it you will tell about the price and the discount. So I need not remind you that your offer of 15% discount on your published price is applicable to us also. Means here you are demanding a discount of 15% from the company or firm. The payment will be made by an account pay check. You are mentioning the type of payment here कि आपको जो payment है वो account पे check की जाएगी. And after it, complimentary closing. Thank you, yours sincerely, Akriti, librarian. So thank you for watching the video and please give your comments and suggestions in the comment box. And if you like the video, please like, share and subscribe it. Thank you.